फिल्मों में यूज किए जाने वाले साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, जानकर आप यही कहेंगे। नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि फिल्मों में दिखाए जाने वाले खाने के उबलने की आवाज, ये साउंड पानी में स्ट्रो से फूंक मारकर बनाया जाता है। नंबर 2, आपने अवतार मूवी तो देखी होगी, उसके ये क्रिएचर की आवाज, जिसमें बतख की आवाज, घोड़े के सांस लेने की आवाज, इस जानवर की आवाज एडिट कर बना दिया जाता है। नंबर 3, आपने कभी ना कभी तो माइनक्राफ्ट खेला होगा, तो उसमें लगने वाली इस आग की आवाज दरअसल पॉलिथीन की चटकनियों को फोड़ने की आवाज होती है। आपने कभी माइनक्राफ्ट खेला है या नहीं, कमेंट में बताओ। नंबर 4, आपने जुरासिक पार्क मूवी देखी होगी, तो उसमें डायनासोर के अंडे से बाहर निकलने की ये आवाज आइसक्रीम कोन को तोड़कर बनाई जाती है। नहीं, सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए।